तो मैं जो गांव में आ चुका हूँ घूमने के लिए। तो जो देखते हैं आज जो हम 4x4 लाए हैं खेत में घूमने के लिए। यार ऐसी बारिश की वजह से पानी बहुत हो रखा है खेतों में, देख सकते हो आप। तो आज देखते हैं ट्रैक्टर कैसे निकलेगा हमारा खेत से।